हेलो दोस्तों, यह एक चिल्ड्रंस बाइक आप देख सकते हैं। और इस बाइक का प्रॉब्लम यह है कि ये सिर्फ आगे जा रहा है और पीछे नहीं आ रहा है। ये है इसका ऑन बटन। हम बाइक जीप को ऑन करते हैं इधर। सॉरी, आप देख सकते हैं जीप ऑन हो गया है। अभी हम इसे चालू करके दिखाएंगे। चालू करो। ये देखिए, सिर्फ आगे जा रहा है और पीछे नहीं आ रहा है। अब हम देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, हम इसे चेक करेंगे। सबसे पहले तो ये आगे पीछे होने वाला स्विच को बदल कर देखेंगे। मोस्टली यही खराब आता है। ये हमने एक नया स्विच ले लिया है। अब हम ये स्विच यहाँ लगाने वाले हैं। सबसे पहले इसे कैसे निकाला जाता है देखिए। एक इस तरह स्क्रू ड्राइवर लेके बस इसे निकालो। आराम आराम से निकालना है। बस ये निकल चुका है। और ध्यान रखें कि इसमें जो वायर कनेक्ट हुआ है, ब्लू वाला जो बीच में है उसे बीच में ही रहने देना, और जो येलो वाला साइड में है और ग्रीन वाला साइड में है उसे साइड में ही रहने देना। कोई दिक्कत नहीं। ये देख सकते हैं आप, हमारा स्विच में हम वायर फिटिंग कर चुके हैं। अभी हम टेस्ट करने वाले हैं गाड़ी चल रहा है कि नहीं। गाड़ी ऑन है। हम इसे स्विच को आगे किया और हम एक्सीलेटर दबा रहे हैं। आप देख सकते हैं। एक मिनट, स्विच को बैक करो। आप ये देख सकते हैं हमारा गाड़ी चालू हो चुका है। आगे भी हो रहा है और पीछे भी हो रहा है। दोस्तों, यहाँ सिर्फ एक स्विच खराब था जिसे हमने बदल दिया है, और अब ये चलने के लिए रेडी हो गया है। ये कम्प्लीटली रिपेयर हो चुका है। और दोस्तों, इस तरह चिल्ड्रंस कार और बाइक रिपेयरिंग का और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और भी मैं नए वीडियो लाने वाला हूँ। पूरा कंप्लीट वीडियो लाऊंगा इसमें। ओके, बाय दोस्तों, थैंक यू।